Good morning students. In this video I will teach you TH sound. Okay. TH has two sounds the and th. जो ये TH होता है इसका टू साउंड रहता है द एंड थ. ओके. थ से रिलेटेड होती है हमारी दिस इज सॉफ्ट साउंड और द इज हार्ड साउंड. ये हमारा सॉफ्ट साउंड होता है और द को बोलते हैं हार्ड साउंड. ओके. अब आप जैसे जैसे रीडिंग करते जाओगे आपको क्लियर होता जाएगा कि कब हमने द बोलना है और कब हमने थ बोलना है. ओके. Yes, I am erasing this. आपके जितने भी वर्ड्स होते हैं ना ये जैसे द, दिस, ओके, दैट, दीज, दोज, ये सब किससे स्टार्ट होते हैं. अब आपने नोटिस करो ये द से स्टार्ट हो रहे हैं. द से, ये वाला द से. द, दिस, दैट, दीज, दोज. ओके. और जो थ से स्टार्ट होंगे थ वाले थिन, ये थ से स्टार्ट होते हैं. थिन, थिक, ओके. थ्रो, थ, रो, थ्रो. ये द से स्टार्ट हो रहे थे, ये थ से हो रहे हैं थ्रो. लास्ट में मैं बात करूं बर्थ, बर्थ, क्लोथ, बाथ. ओके. ऐसे वर्ड्स आपके थ से स्टार्ट होते हैं ये वाले. ओके. द में एक और इंक्लूड हो जाएगा देयर. मीन्स आई वॉन्ट टू से दैट कि जो भी वर्ड्स हमारे नाउन भी नहीं होते और वर्ब भी नहीं होते, उनमें कोई एक्शन भी नहीं होता है. नाउन मीन्स कोई नेम भी नहीं होता है उनका और उनमें कोई क्रिया भी नहीं होती, कोई वर्ब नहीं होता, कोई एक्शन नहीं होता. उन्हें हम द से स्टार्ट करते हैं. अभी आप स्मॉल चाइल्ड हो, अभी आप छोटी क्लास में हो तो आपको इतना बड़ा डिफरेंस पता नहीं चलेगा कि नाउन और वर्ब क्या होती हैं. ओके. इसीलिए आपको ये रीडिंग करनी पड़ेगी कि सम वर्ड्स आर रिलेटेड फ्रॉम द एंड सम वर्ड्स आर रिलेटेड फ्रॉम थ. कुछ वर्ड्स को हमने द के साथ रीड करना है और कुछ वर्ड्स को हमने थ के साथ रीड करना है. ओके. तो आपको मैं आज की वीडियो में 5 वर्ड्स द के साथ देने वाली हूँ और 5 ही वर्ड्स थ के साथ देने वाली हूँ. आपको दोनों को राइट भी करना है और उनको डेली रीड भी करना है. रीडिंग से आपको प्रैक्टिस होती जाएगी. ओके. यस. अब आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक पर द से रिलेटेड वर्ड्स लिखोगे आप. ओके. और थ से रिलेटेड दोनों लिखोगे आप. 10 वर्ड्स आप डेली करते हो ना न्यू साउंड के, तो आपको वैसे ही करना है. 1 2 3 4 5. इस साइड मैम द से रिलेटेड वर्ड्स लिख रहे हैं. यस. आपको भी अपनी नोटबुक पे लिखना है द और इसको स्पीक एंड राइट मेथड यू विल अप्लाई. ओके. द, दिस. ये वर्ड आपके लिए नया नहीं है, आपने द भी पहले किया हुआ है. दिस और दैट का कंसेप्ट आपको मैम ने क्लियर करवाया था, तो आपको ये भी इजीली रीड करना आता है
ओके और आपके जो थर्ड टर्म में दीज और दोज का टॉपिक भी स्टार्ट होने वाला है. दिस इज दीज, दोज. अब देखो यहाँ पे लास्ट में ई वाला कंसेप्ट भी हमारा क्लियर हो जाएगा. लास्ट में ई आया तो हमारा साउंड कहाँ तक रहा? यहाँ तक. दीज, दोज. ओके इसको तो आपने द रीड करना है. ई को लास्ट में हम साइलेंट रखते हैं और जब हम ई को साइलेंट रखते हैं तो नेक्स्ट जो हमारा वावल होता है वो एक्चुअल साउंड का रहता है. एक्चुअल साउंड इसका ई है. साउंड नहीं, इसका नेम. इसको हम ई बोलते हैं ना, इसका साउंड हम बोलते हैं ई, है ना. तो हम इसका साउंड नहीं बोल करके इसका नेम बोलते हैं हमेशा, जिनके भी लास्ट में ई आता है. ये भी कंसेप्ट आपको इस वीडियो में अच्छे से क्लियर हो गया है. ओके दीज, द, इज, दीज. ओके नेक्स्ट दोज. ओके दोज. द, this, that, these, those. Okay 6 number, 6, 7, 8, 9, 10. अब हम करेंगे थिन. थ, ये थ से रिलेटेड होंगे आपके. थिन. आप डेली प्रैक्टिस करोगे तो आपको वैसे ही बोलना आएगा कि इसे हमने द से बोलना है और इसे हमने थ से बोलना है. थिन. 3, थॉर्न. ओके थंब, थंब. थिक, थिक. ओके in short the th has two sounds, the and th. द भी होता है और थ भी होता है. ये आपके द से रिलेटेड वर्ड है. द, दिस, दैट, दीज, दोज. और ये थ से रिलेटेड थिन, थ्री, थॉर्न, थंब, थिक. Okay, do practice of this and write these words on your notebook. Okay, and send the video to me. रीडिंग का वीडियो आपने मुझे सेंड करना है. इन 10 वर्ड्स को रीड करते हुए अपनी कॉपी पे आपने जब ये होमवर्क करा, होमवर्क करने के बाद इन वर्ड्स को आप रीड करोगे. रीड करते हुए मुझे वीडियो सेंड करोगे. ओके टिल देन बाय बाय.